तो आज मैं YouTube में कुछ ऐसा करने वाला हूँ जिसके बाद शायद मैं बहुत ज्यादा पछताऊंगा, क्योंकि एक ऐसी चीज है जो शायद नहीं करनी चाहिए पर फिर भी मैं करूंगा। तो जैसे कि आपको पता है कि मैं रोज वीडियो डालता हूँ और रेगुलर कम्युनिटी पोस्ट भी करता हूँ और मोस्टली लोगों को रिप्लाई भी देता हूँ, क्योंकि भाई मैं बाकी यूट्यूबर की तरह घमंडी नहीं बनना चाहता। पर अब इसको एक स्टेप ऊपर करने का वक्त आ चुका है, क्योंकि जब मैं आप सबको रिप्लाई देता हूँ तो आप मुझे काफी अप्रिशिएट करते हो। इसलिए जो भी आप इधर क्लिक करके इस साउंड को यूज करेगा अपनी वीडियो में, मैं उसकी वीडियो में कमेंट करूंगा, और जिसकी वीडियो में मैं कमेंट नहीं कर पाया उसको मिलेंगे 10,000 रुपए। मजाक कर रहा हूँ यार, मिस्टर बीस्ट थोड़ी ना हूं मैं।